हज़ारों कंप्लेंट्स करी जा रही थी और मैं बस चुपचाप चले जा रही थी। ऐसा लगता है डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना कितना टफ होता है। लेकिन यू आर डूइंग योर बेस्ट और वो भी बेस्ट इंटेंशन के साथ। मैं भी जो कर रहा था अपनी बेस्ट इंटेंशन के साथ कर रहा था कि मैं आगे को मजा लगा, लेकिन मैं गलत था। अब तो आगे में मुझसे भी कम्युनिकेशन स्टॉप कर दिया है। वेरी सॉरी। तुम क्यों सॉरी बोल रहे हो? उन दोनों के बीच में झगड़े की वजह कहीं ना कहीं नहीं कहूँ। नहीं हुई, तुम्हारी वजह से नहीं हुई। लड़ाई इसलिए हुई क्योंकि मैंने कुछ दिन बाद उसे थप्पड़ मार दिया था, जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था। After all, she is my sister. अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को बचाने के चक्कर में उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट को हर्ट कर दिया मैं। नहीं, इतना बिल्कुल मत फील करो। आई नो तो रेटिंग का ना कोई रामबाण नहीं होता। सब लोग गलतियाँ कर करके सीखते हैं। हर बच्चा अलग होता है और फिर उसे हैंडल करने का तरीका भी अकॉर्डिंगली ना अलग हो जाता है। आर्या तो बिल्कुल ही अलग बच्ची है, स्मार्ट है, इंटेलिजेंट है। मुझे नहीं लगता कि उसके साथ ना बॉक्सिंग और प्रेशराइजिंग वर्क करेगा। उसके साथ ना उन्हें हार्ट टू हार्ट कम्युनिकेशन करनी पड़ेगी कि वो ना सिस्टर्स दिल से बात करेगी ना तो उसके दिल तक जरूर पहुंचेगी। उसके गुस्से के पीछे ना एक मासूम सी बच्ची है जो प्यार के लिए भूखी है। तुम्हें उस बच्ची को प्यार करना है, उससे कनेक्ट करना है। I'm very sure आगे कर रहा हूँ। ये सब मैं ऑलरेडी ट्राई भी कर चुकी ऑलरेडी, लेकिन क्या हुआ? उसने मेरी बात नहीं सुनी ना। ट्राई तो तुम बहुत बार कर चुकी हो, लेकिन अब ट्राई मत करो, करके दिखाओ। खत्म करो ये थोड़ा यार, फ्रेंडशिप। Let's go back in. Okay. Relax. कल मिलने के लिए जाना पड़ेगा। Oh yes, of course. Sorry, finally, मैं आ गया।